फंगटूथ। मॉन्स्टर जैसे दिखने वाली ये फिश खतरनाक होने के साथ साथ बेहद ही गुस्सैल और आक्रामक है, क्योंकि इसके लोहे की जैसे मजबूत जबड़े और आगे की तरफ ऊपर नीचे दोनों जबड़े में बड़े नुकीले दांत, जिनके चपेट में अगर कोई भी जीव आ गया तो उनका बच पाना असंभव है। 6 इंच लंबी इस मछली की दांत इतना बड़ा है कि ये ठीक से मुंह तक भी बंद नहीं कर पाते हैं। वैसे मानी जाए तो फंगटूथ ही एक ऐसा फिश है जो पिरान्हा जैसे डेंजरस फिश को टक्कर दे सकता है।